ये इंसान इन भेड़ों के साथ क्या कर रहा है जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। देखो ये आदमी भेड़ों को भगा नहीं रहा है बल्कि उनकी जान बचा रहा है। देखो जो बड़े बड़े फार्म्स होते हैं उनके अंदर एक सिस्टम होता है, वहाँ वो लोग इस तरीके का गेट बनाकर रखते हैं जिसमें गेट खोलते ही बड़ी भेड़ को चरने के लिए बाहर भेज दिया जाता है, ताकि जो भेड़ के छोटे छोटे बच्चे हैं वो बाहर घास चरने के लिए न जा पाए और वो फार्म के अंदर ही रहे। अब ऐसा इसीलिए किया जाता है क्योंकि कई बार जो छोटे बच्चे होते हैं भेड़ के वो बाहर निकल जाते हैं बड़ी भेड़ के साथ और वो वहां से गायब हो जाते हैं, जिससे कि फार्म वालों का बहुत ही ज्यादा नुकसान हो जाता है।